किसान अपना खेत जोत रहा था, तभी उसके सामने आकाश से एक घायल चिड़िया धड़ाम से आकर गिर जाती है। उस चिड़िया के पैर पर चोट लगी थी और वो दर्द से रो रही थी। किसान उसे उठाकर अपने घर ले आता है और उसके पैर पर दवाई लगा देता है और उसे दाना पानी खिलाता है। फिर कुछ दिनों में चिड़िया ठीक हो जाती है। फिर एक दिन किसान अपने खेत में बाजरे की खेती करता है और कुछ दिनों में बाजरे की खेती बड़ी हो जाती है, पर उस पर बहुत सारे कीड़े पड़ जाते हैं। फिर किसान बहुत परेशान हो जाता है। तभी किसान की चिड़िया अपने पूरे झुंड के साथ आकर किसान की फसल के ऊपर के कीड़ों को खा जाती है और किसान की फसल खराब होने से बच जाती है। किसान रो पड़ता है और बोलता है, दोस्तों, इस चिड़िया ने मेरी बहुत मदद की है, पर आप इस वीडियो को एक लाइक